बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। काफ़ी दिन हो गए थे, बस मैंने वीडियो वगैरह को बनाई नहीं, कुछ ऐसा टाइम ही नहीं मिला। मैंने कहा चलें आज को ट्राई करते हैं। लसानी मुश्का और इसके साथ ये दो मादियाँ यहाँ पे बंद हैं। ये जो मुश्की मुर्गी है ये तो हर किसी की है, बस वैसे ही यहाँ पे है चंद दिनों के लिए। ऊपर है जो लाल रंग की है वो मेरी अपनी है। ये असल में कहानी है तो ये कुड़क होती तो है, लेकिन जब बच्चे निकालती है तो सही तरह से पालती नहीं है। जब वो ये बाहर फिरती है तो वो मिट्टी वगैरह कुरेदती है, तो साथ ही बच्चों को भी कुरेद कुरेद के साइड पे फेंक के मारती है, तो बच्चे इसके अक्सर मर जाते हैं इस तरह। तो इसके अंडे मैंने ये अंडों पे है तो रखे हैं मैंने दूसरी मुर्गियों के नीचे, वो मैं आपको दिखाता हूँ थोड़ी देर में। बाकी ये साथ वाला खुडा है, इसमें अंडे वगैरह तो नहीं है। ये दो मुर्गियां बैठी हैं, दोनों कोड़क हैं ये। फिर गर्मी बहुत ज़्यादा है तो पहले भी 3-4 महीने बिठाई हुई हैं, इतनी ज़्यादा इनको कैसे मैनेज करेगा बंदा। तो मैंने यहाँ रोज़ाना तो आना नहीं होता। ये पीछे से फिर इनकी कोई निगहदाश्त अच्छी तरह से होती नहीं है, ये सारे मर मुर जाने हैं। चलें बहरहाल देखते हैं। ये जो सामने है ये लाल वाली, ये तो मिक्स सी ब्रीड ही है एक किस्म की, लेकिन वो अच्छी है माशाल्लाह, वो अच्छी मुर्गी है। लेकिन उसके अंडे मैंने दूसरी मुर्गी के नीचे रखे हैं। इसके भी हाल ऐसे ही हैं, ये भी कोई ऐसे कुड़क होने के मामले में ज़रा लड़ती बहुत ज़रा, अभी भी ये लड़ के बैठी हुई है, सारा इसका मुंह सूजा पड़ा है। मैंने कहा ये तो लड़ने से बाज आएगी नहीं, तो फिर इसके अंडे मैंने दूसरे के नीचे रख दिए हैं। ये हमेशा लड़ती है और कुड़क तोड़ देती है, फिर कुड़क होती है, फिर कहीं ना कहीं पंगे ले लेती है। इसका बच्चे निकालना, बच्चों को पालने का अंदाज़ आज तक हम नहीं देख पाए। ये अपने शरारतों से बाज ही नहीं आती, एक लड़ाई ख़त्म होती है दूसरी शुरू कर लेती है, लिहाजा इसके काम ऐसे ही हैं। और ये मेरे ख्याल में इसको मैं मुश्किल ही बिठाऊंगा, इसको यहीं पे रखता हूँ, बस ये बैठी रहेगी। अब ये आँख इसकी एक साइड की बंद हुई पड़ी है सोजिश की वजह से। चलें बहरहाल मेल डक साहिब शदीद सिंगल लाइफ गुजार रहे हैं अपनी। भैंसों की तरफ चलते हैं। तकरीबन शाम का वक़्त है, घास वगैरह इन्होंने खा लिया। घास वगैरह की आजकल कमी है, ज़रा ज्वार अभी सही तरह से तैयार नहीं हुई, चरी जिसे कहते हैं, तो बरसीम कुछ मौजूद है, उसी पे गुजारा कर रहे हैं, तो लिहाजा तोड़ी का इस्तेमाल ज़्यादा होता है। ये माशाल्लाह बछड़ा है जो कि चारा लेके आता है सुबह इन सब के लिए। लें जी, तूड़ी ज़्यादा नज़र आ रही है, लेकिन चारा भी है बीच में, वो शायद नज़र नहीं आएगा, लेकिन है। इनको नहला के पानी शानी पिला के फ़िलहाल बस आखिरी फेज़ है, ये थोड़ा सा फिनिश कर लें, फिर इनको पीछे यहाँ पे पूरी रात के लिए। बकरी वाला पोर्शन आपको खाली नज़र आ रहा है। यहाँ से बकरियाँ फिर अब सर्दियों में चूँकि मसला था, क्योंकि यहाँ वहाँ पे जहाँ पे रकबे में उनकी जगह बनाई हुई है, वहाँ पे ज़रा रात को मसला होता है सिक्योरिटी के हवाले से, तो फिर उनको यहीं पे रखा हुआ था, सब यहीं पे होते थे। तो भैंसें भी साथ यहाँ पे, दूसरे जानवर भी यहीं पे, और बकरियाँ भी साथ इधर ही। तो माशाल्लाह अच्छा सीज़न गुजर गया, तो अब दोबारा से फिर उनको उधर शिफ्ट कर दिए। बस देहातों में ऐसे देसी माहौल ही होते हैं जिस तरह आपको ये दिख रहे हैं, लेकिन इसकी इम्प्रूवमेंट इंशाल्लाह करनी है। इसकी थोड़ी सी यहाँ पे कोई बाउंड्री वगैरह बनाते हैं, जानवरों को खोला करने की कोशिश करते हैं, अगर वाले सब मान गए तो। वो कहते हैं नहीं जी ये बंधे हुए ठीक है, जिस तरह शुरू से बनते हुए आए हैं। उसमें बाकी कोई फ़ायदा हो ना हो, टाइम की बचत होती है। इनको छोड़ के बंदा साइड पे हो जाता है, अपना काम शाम कर लेता है, ये खुद ही फिर पानी शानी पी लेती हैं। अगर ऐसा नहीं तो फिर 1 बाय 1 खोल के पिलाना पड़ता है, जिससे अच्छा खासा टाइम ज़ाया होता है। मुर्गियाँ यहाँ पे फिरी जा रही हैं, कुछ कहीं और कुछ कहीं। अब खैर कुछ जिस तरह गंदम आई है तो तूड़ी वगैरह आती है, वो चॉपर वगैरह बाज़ आता है, तो उसके अंदर कुछ दाने वगैरह होते हैं,
इनका बहरहाल गुजारा हो जाता है। ये जानवरों के लिए खुराक वगैरह भी होते हैं, कोई टुकड़े हो गए या दीगर चीज़ें, कोई दलिया वगैरह। अदरवाइज़ इनको अगर मोल की खुराक डाली जाए तो अच्छा खासा ख़र्चा है इनका, इतना आसान काम नहीं है इनको पालना। ये ऐसे ही ठीक हैं, ऐसे ही लाइफ इनको दे तो जहाँ पे दाना वगैरह चुगती रहती हैं और इनकी बढ़ोतरी होती है। लेकिन अब ये इनकी ग्रोथ कोई अच्छी नहीं है, इसको स्टंटेड ग्रोथ कहते हैं। आहिस्ता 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 ये बड़ी मुश्किल से जो है ना अंडों पे आई हैं अब, वरना इनको आज से 2 महीने पहले 3 महीने पहले अंडों पे आ जाना चाहिए था अगर इनकी प्रॉपर डाइट होती तो। लेकिन चलें, ये घर के इस्तेमाल के लिए हैं, कोई कमर्शियल तो है नहीं, तो हमने कहा बस जो जितना है उतना ही ठीक है। लेकिन सर्दियों में मैं कुछ ना कुछ इनको डालता रहा हूँ, लाता रहा हूँ शहर से। मुर्गा देख लें माशाल्लाह मेरा खड़ा हुआ है, पट्ठा सा है अभी तो। बस ये इन मुर्गियों के साथ ही एडजस्ट हो गया है। तो इनका जो था, जो देसी मुर्गा था वो किसी वजह से मर गया था सर्दियों में, बीमारी की वजह से कह लेंगे अप्रैल, जो भी इसका इशू था। अब इसको इनके साथ बस ये फिर रहा है, छोड़ा तो नहीं हुआ लेकिन ख़ुद ही फिर रहा है। इसका ये स्टैंडर्ड तो नहीं है कि इसको इन देसी मुर्गियों के साथ छोड़ा जाए, लेकिन बहरहाल अभी फिर रहा है तो बस फिर रहा है। मैंने कौन सा लड़ाने होते हैं ये, लेकिन फ़ाइट के हवाले से माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त मुर्गा है। बाहर धूप होती है तो फिर गायें अंदर ही रहती हैं। ये इनको यहीं पे घास डाला हुआ है। एक माशाल्लाह प्रेग्नेंट हुई है, दूसरी बदस्तूर अपनी रूटीन पे कायम दायम है। उसको अभी नहीं पता कि मैंने आगे भी चलना है। ये कट्टी यहाँ पे बांधी हुई है, इसको हालांकि ऊपर बांधना चाहिए था। एक ये यहाँ फिर रही है, घास कुछ ज़ाया हो रहा है, कुछ ये ज़ाया कर रही है। इसको देखते हैं इंशाल्लाह, थोड़ा सा इसको इम्प्रूव करते हैं। बहरहाल इसकी कोई टीप वगैरह करवाते हैं, कोई नीचे से मज़ीद कोई इसको सेटअप बेहतर बनाते हैं। थोड़ा सा टोका मशीन इसको मज़ीद आगे करेंगे, चलें पीछे ट्रैक्टर वगैरह की जगह ज़रा खुली हो जाएगी। बाज़ का गाड़ी अगर यहाँ पे आती है तो गांव में, तो उसकी भी हल्की सी जगह बन जाएगी। ये वो नेपियर ग्रास है, इसको बरसीम के साथ कुतर के जो है ना मिक्स करके डाल देते हैं इनको आजकल। चंद दिनों में फिर ज्वार का पट्ठा जो है वो तैयार हो जाएगा इंशाल्लाह, फिर उसको चलाएंगे। रूटीन से हट के वैसे इनको आज एक दफ़ा, आज नहीं कुछ दिन 2-3 दिन हो गए इनको घास कम पड़ रहा है, लेकिन थोड़ा सा और डालना चाहिए था। लेकिन चूँकि शॉर्टेज है, अगला चारा अभी तैयार नहीं हुआ, तो अभी चंद दिन फिर ये ऐसे ही गुजारेंगी, फिर इंशाल्लाह रूटीन सेट हो जाएगी। ये 1-2 खड़ी हुई हैं, बस ये खा लेती हैं तो फिर इनको भी बाहर। ये लें जी, ये 2 यहाँ बैठी हैं, एक ये है, इसके नीचे भी 14-15 अंडे मौजूद हैं। एक वो उधर बैठी है, वो तो पहली दफ़ा अंडों में बैठी है, उसके नीचे भी हैं 10-12 अंडे। तो देखें इनका क्या बनता है। सीज़न तो आगे आगे गर्मियों का है, गर्मी बढ़ जाएगी, टेम्परेचर बहुत ज़्यादा हो जाना है। इनको बच्चे पालना मुश्किल हो जाते हैं क्योंकि जगह ढूंढनी पड़ती है, दिन लंबे होते हैं तो गर्मी ज़्यादा होती है, मोर्टेलिटी रेट बाज़ का बढ़ जाता है। इसके अलावा कुछ बीमारियां भी आती हैं इस मौसम में, इस तरह रानीखेत वगैरह का हमला इस मौसम में ज़्यादा होता है। तो बहरहाल देखेंगे, वैक्सीन कर देंगे इनको, बाकी अल्लाह बेहतर जानता है। नहीं आखिर उठा ही लिया मैंने, इसके नीचे पड़ा हुआ था ये। इसको चूँकि अभी बिठाना नहीं है, थोड़ी देर वेट करके फिर इसको बिठाएंगे। अब इनकी यहाँ हालांकि मैंने जगह बनाई है, लेकिन इसने वो वहाँ जाके बसेरा की है, ना कोई इतनी आसानी से वहाँ जा सके, ना देख सके भी नीचे क्या है और ऊपर क्या है। चलें बहरहाल अंडा तो हमने उठा ही लिया है इसके नीचे से। यार इनकी ना मैंने वैक्सीन करनी है मुर्गियों की, तो अब ये अगर खुली रहती हैं तो पानी शानी पीती रहती हैं,
तो मैं चाह रहा हूँ कि तो एक दफ़ा बुला के इस दाने के बहाने इनको इसमें बंद करता हूँ, तो घंटा डेढ़ ठहर के जो है इनको फिर पानी पिलाऊँगा, वो वैक्सीन वाला एनडी की रानीखेत की वैक्सीन कर देते हैं। अदरवाइज़ बहुत ख़तरनाक गंदी बीमारी है। ले भाई तू भी खा ले थोड़ा सा। अब इनको पिलाते हैं, अगर आ जाएं और अंदर बंद हो जाएं तो लेनी कोई हमारे बहकावे में आ तो गई हैं अब अंदर। चले मैंने कहा जो दाना इनके लिए डाला था उनको खिलाई देते हैं, फिर इनको बंद करते हैं। कोड़क वाली की कंडीशन देखें, उसको पता है भी यहाँ दाना, लेकिन उठ नहीं रही, हालांकि उसके नीचे अंडा भी नहीं है। अजीब ही प्रोसेस होता है वैसे इनका ये, और ये है भी भूखी। चलें बहरहाल इसकी मर्ज़ी है, वैक्सीन तो इसको बड़ा ज़बरदस्ती पिलानी पड़ेगी। इन डॉग्स की हालत भी जो है ना थोड़ी सी डाउन ही हुई पड़ी है यार, पता नहीं है तो इनका कोई ख्याल प्रॉपर से नहीं रखा जाता। सिक्योरिटी के हवाले से बड़ा ये रोल प्ले करते हैं, दिन में भी और रात के वक्त भी अपना पूरा। और अभी तो ये बच्चे हैं, तो ये अब हक बनता है कि इनको अच्छी तरीके से इनका भी ख्याल रखा जाए। अब ये खुले हुए थे तो मैंने इनको बांधा है, क्योंकि खुला हुआ तो डॉग बेकार हो जाता है। फिर इस तरह बंधे हुए रहना चाहिए, और इनको किसी पर्दे के अंदर, वैसे यानी कि साइड पे होना चाहिए, कोई सामने की आमदरफ्त इनको नज़र ना आए। लेकिन चलें अब ये जगह ऐसी है, लेकिन बहरहाल बंधे भी रहें तो सफिशेंट है। अभी इनको थोड़ी सी रोटी डाली है और थोड़ी देर में इनको दूध पिलाते हैं, तो इनका कोरम पूरा हो जाएगा काफ़ी हद तक। लें जी, ये हमारी बकरियां खेत में फिर रही हैं। अब वो सामने बहनी है, तो उसमें ये शाम के वक्त होती हैं, इनके रात को वहीं पे होती हैं। दिन में बस इनकी चराई वगैरह, वो सामने जंतर वगैरह उसकी बिजाई कर रखी है, तो बाकी रकबा फारिग पड़ा हुआ है। यहाँ पे इसकी तूड़ी वगैरह बना ली है, तो चंद दिन इसमें फिर लेती हैं, फिर जंतर तैयार हो जाएगा इंशाल्लाह, फिर उसमें, और ऐसे इनका सिस्टम चलता रहेगा। ये फिर रही हैं, कुछ ये इधर हैं। बस अंदर कर दे हैं, क्या प्रोग्राम है? कुछ थोड़ा सा यहाँ से हट के कुछ फासले पे लूसन इनका था, वो वहाँ से कुछ चराई करके आई हैं। अभी ये कुछ थोड़ा सा खुश्क मटेरियल यहाँ से इनके अंदर चला जाएगा, तो ये काफ़ी है। बस अंदर की तरफ इन्होंने मुंह कर दिया। अब शाम का वक्त अंदर ही बंद करते हैं, तो परे से जाके गेट से एंटर हो जाएंगी। ये नेपियर ग्रास का है, एक प्लॉट सा हमने लगाया हुआ है, यहाँ से खिला लिया, फिर आगे अभी शुरू किया वो आखिर तक सड़क तक। बज़ाहिर तो ये अच्छा घास है, सरसब्ज़ लग रहा है और अच्छा इनके सॉफ्ट होता है, लेकिन न्यूट्रिशनल जो इसकी वैल्यू है वो मुझे कुछ ख़ास लगती नहीं है। कोई जानवरों के कोई दूध में, कोई मिल्क प्रोडक्शन में कोई ख़ास इजाफा नहीं होता, लेकिन ये है कि ये मौजूद रहता है, दोबारा ये जड़ों से फूट आता है, एक दफ़ा खिला दिया दोबारा फिर इस्तेमाल कर सकते हैं। बस यही बेनिफिट इसका मुझे तो लग रहा है, अदरवाइज़ कोई इतना ज़्यादा इसका कोई फ़ायदा है नहीं। बकरियां पहुंच गई हैं अंदर, इनको बंद करते हैं। नहीं जी, इनकी पुरानी जगह, अपनी पुरानी जगह पे आ गई हैं। ज़फ़ा सफाई नहीं करी आज इसको खास है भाई, सफाई नहीं करी अंदर से आज? अच्छा, नहीं शाम के वक्त करनी चाहिए ना, चलो मच्छर वगैरह ज़रा कम आएगा। सारी ख़ारिशें कर रही हैं, पता नहीं क्या इनको, मेरे ख्याल में बाहर से वो ज़रा मौसम ऐसा ही है आजकल, गंदम के इनको या कुछ ऐसी चीज़ें इनको चिमट जाती हैं जिस्म के ऊपर। इधर ये लगी हुई है। ब्रीडिंग का टाइम है वैसे इनका अब आजकल, जैसे जैसे ये जो है गंदम खाती हैं ना तो क्रॉस हो जाती हैं। हाँ जी, पानी लेना
लेकिन यार पानी इन्होंने दाने खाए हुए हैं मेरे ख्याल में। अच्छा चलो रख दे। उसमें ऐसे है कि अगर रूटीन में इनको ये इस तरह करती रहें तो फिर कोई ऐसा इशू नहीं है। इनके दाने वगैरह खा लिए, पानी शानी पी लिया, रूटीन एक दफ़ा बन जाए फिर कोई मसला नहीं होता। काफ़ी अरसे के बाद दाने खाएं और फिर साथ ही कोई पानी वगैरह पी लें तो तब जाके ये प्रॉब्लम इनका बनता है। जब दाने खाती हैं बकरियां वगैरह या दूसरे जानवर बड़े, गाय भैंस वगैरह, तो उसके बाद अगर फ़ौरन से पानी पी लें तो उसमें ऐसे होता है कि वो अंदर जाके फिर वो दाने फूल जाते हैं तो मसला बनता है। फिर उसमें अक्सर मोर्टालिटी हो जाती है, जानवर एक्सपायर हो जाता है। ये काफ़ी दफ़ा मैंने होते हुए देखा है, लेकिन अब ये रूटीन में चल रही हैं तो इनको हफ्ता 10 दिन हो गए ऐसे हो रहा है, तो अभी इंशाल्लाह कोई ऐसा इशू नहीं आएगा। एक दफ़ा गो थ्रू एक चीज़ से हो जाए जानवर तो फिर कोई मसला नहीं होता। हुज़ैफ़ा साहब चूँकि बकरियों के रिस्पॉन्सिबल हैं तो जंतर का मुआयना करते फिर रहे हैं भी कहाँ तक पहुँच गई है। हर दफ़ा थोड़ी सी इसको खाद डाल तो रहा है, चंद दिनों में इंशाल्लाह खिलाने के काबिल हो जाएगी।